तो मैम जैसे हम जान चुके हैं कि छोटे बच्चों को तो अगर अस्थमा रहता है, कफ एंड कोल्ड रहता है, तो उसको हम कैसे क्योर कर सकते हैं, वो आप हमें बता चुके हैं। बट अब हम ये भी जानना चाहते हैं कि अगर सेम प्रॉब्लम बड़े रहते भी होए और बड़े बच्चों को वो प्रॉब्लम हो रही है, तो वो कैसे उस चीज को डील कर सकते हैं, उसके क्या चीजें रह सकती है कि हम उसे क्योर कर सकते हैं। हम्म। बड़े बच्चों में ना जो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, जी। मैंने ये देखा है कि अगर आप गलत दिशा चुनते हैं, बहुत बार मैंने देखा है कि ऐसा भी क्या है, आपकी जी। बॉडी फाइट नहीं कर पा रही, तो वहां पे फिर रीजंस रहते हैं कि मैं उसी जोन में हूँ जहां पे मुझे मेरी बार, जैसे पिछले एपिसोड में मैंने बताया है कि